पूरे देश में कई प्रांत हैं जो बाढ़ की चपेट में हैं और उनमें से ख़ास करके पंजाब में भीषण बाढ़ का कहर टूटा है। पूरा देश, पूरी दुनिया मदद करना चाहती है और लोग उतर भी रहे हैं, लेकिन हरियाणा के छोटे से इलाके मेवात ने मदद का जो अप्रतिम कीर्तिमान स्थापित किया है, उनका जज्बा, उनकी हिम्मत, उनका हौसला और उनका बड़ा दिल, एक शेर तो बनता है। आंधियां देती हैं रफ्तार उनके कदमों को, आंधियां देती हैं रफ्तार उनके कदमों को, धार तूफान में पाता है हौसला उनका।